Hello everyone. Let's start a new topic of this unit, hybrid T's and rings. लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था ई प्लेन और एच प्लेन टी के बारे में, तो उन्हीं को ही अगर मॉडिफाई करें तो उन टीज को हम हाइब्रिड टीज या फिर फर्दर और रिंग की शेप में उनके बात करें तो रिंग्स बोलते हैं। तो इस लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे मैजिक टी के बारे में और रेट रेस जंक्शन के बारे में। ये दोनों ही टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और दोनों ही टॉपिक के बारे में हमेशा ही यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है। इवन पब्लिक सेक्टर एग्जामिनेशन में भी क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, तो आप अच्छे से पढ़िएगा। शुरू करते हैं अपना हाइब्रिड टी जंक्शन के बारे में। तो हाइब्रिड टी जंक्शन सबसे पहला जंक्शन है, जिसकी पिक्चर भी मैंने आपको दिखाई थी लास्ट टाइम पे कि ये किस तरीके से मैन्युफैक्चर होता है या फिजिकली ये किस तरीके से दिखाई देता है। तो हम उसी के बारे में आज पढ़ेंगे। वर्किंग या फिर कह सकते हैं कि प्रॉपर्टीज और एनालिसिस करने का तरीका वही है जो हमने पहले भी किया था। जो पहले ही लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि हम एस मैट्रिक्स को हमेशा कैलकुलेट करेंगे और वहां से सारी उसकी प्रॉपर्टीज को आइडेंटिफाई करेंगे। तो बात करते हैं अपनी हाइब्रिड टी को। जिस हाइब्रिड टी को हमने कहा, आप इसकी पिक्चर के अकॉर्डिंगली देख सकते हैं कि ई प्लेन और एच प्लेन दोनों का ये मिक्सचर है। दोनों प्लेन को एक साथ यहाँ पर रखा गया है और इसको हम मैजिक टी भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है ये हम आगे इसी लेक्चर में पढ़ेंगे। तो या तो ई एच प्लेन टी बोलते हैं या फिर हाइब्रिड टी भी बोलते हैं और मैजिक टी भी इसी को ही बोला जाता है, मैजिक टी जंक्शन। ओके, सो यहाँ पर दो साइड आर्म्स हैं, आप देख सकते हैं। एक हमारी हो गई ई आर्म और एक हमारी हो गई एच आर्म, बीच वाली ऑब्वियसली विच इज द कोलिनियर आर्म। तो पोर्ट 1 पोर्ट 2 तो वही है, पोर्ट 3 किसका, ई आर्म का, और पोर्ट 4 हमारा एच आर्म का। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि ई कौन सा है, ई कौन सा पोर्ट नंबर है। 3 ई है और 4 एच है। ये ध्यान में रखिए क्योंकि आगे सारी की सारी जो बातें हम पोर्ट के हिसाब से ही करेंगे। तो अगर उसकी शॉर्ट में कैरेक्टरिस्टिक्स की ही बात करें तो यहाँ पर मैंने उसको शॉर्ट में कर दिया है, जैसे कि मैंने ई प्लेन और एच प्लेन में भी किया था, कि पहले ही करी थी। हमें यही बातों को प्रूव करना है आगे। यहाँ पर ये बताया गया है कि अगर मैं P1 में पावर अप्लाई करता हूँ और P2 के अंदर पावर अप्लाई करता हूँ, मतलब जो हमारे कॉलिनियर पोर्ट्स हैं, मैं दोबारा बता रहा हूँ, P1 P2 P3 P4 को अच्छे से याद रखिएगा। वो हो भी जाएंगे, एक बार आप देखेंगे तो बार बार देखने के बाद या पढ़ने के बाद वो याद आपके रह भी जाएंगे, कोई मुश्किल बात नहीं है। तो P1 पे और P2 पे अगर मैं पावर लगाता हूँ तो P3 पे कोई पावर नहीं जाएगी और P4 पे हमारा P1 प्लस P2। ये बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारा H प्लेन T वर्क करता है। आप पीछे वाले लेक्चर में अगर देखेंगे तो इस तरीके से उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स भी थी। अब ई प्लेन की कैरेक्टरिस्टिक जो होती है वो भी इसके अंदर रिजेंबल होती है। जो पॉइंट नंबर 2 में अगर आप देखें, अगर P4 पे मैं पावर अप्लाई करूं तो P1 P2 पे वो हाफ हाफ में डिवाइड हो जाती है और P3 पर कुछ भी नहीं आता है। तो ये उसकी दूसरी प्रॉपर्टी है जो ई प्लेन टी को रिजेंबल करती है। थर्ड प्रॉपर्टी की बात करें तो P3 पे अगर आप पावर लगाएंगे, मतलब P3 मतलब ई आर्म पे अगर आप पावर लगाएंगे तो P1 और P2 पे पावर सेम ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, बट दोनों के बीच में 180 डिग्री का फेज शिफ्ट रहेगा और P4 पे कोई भी आउटपुट नहीं आएगा, मतलब एच आर्म पर कोई भी आउटपुट नहीं आएगा और P1 P2 दोनों अपोजिट फेज में रहेंगे। और अगर हम अगली बात करें तो यहाँ पर जो स्कैनर का आ गया है, मैं आपको समझा देता हूँ कि अगर हम केवल P1 पे पावर अप्लाई करें, अगर हम P1 पे पावर अप्लाई करें तो हमें ऐसा लगता है ना कि अगर मैं P1 पे पावर अप्लाई करता हूं तो P2 से तो आनी ही चाहिए, मगर ऐसा नहीं होता है। जब भी हम P1 से पावर अप्लाई करते हैं तो P2 मेरा 0 होता है और P2 से पावर अप्लाई करते हैं तो P1 मेरा 0 होता है। इसी प्रॉपर्टी को एक काइंड ऑफ मैजिक कहा गया और इसी की वजह से हम इसको मैजिक टी भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर E की वजह से फेज डिले होता है और H की वजह से फेज और आगे बढ़ जाता है। दोनों फेज कैंसिलेशन की वजह से एक अपोजिट आर्म के अंदर आपका आउटपुट आता ही नहीं। अब इन्हीं बातों को प्रूव करेंगे ऑब्वियसली अपने एस मैट्रिक्स को लेके। सिंपल, 4 हमारे पोर्ट हैं तो 4x4 की मेरी एस मैट्रिक्स बन जाएगी। फिर से वही वाले सारे प्रॉपर्टी लगाते हैं, ई प्लेन की कुछ प्रॉपर्टी लाते हैं, जहां पर हमने देखा था कि S42 जो है हमारा वो S41 के इक्वल होगा, माइनस S41 के इक्वल होगा। S31 जो है S32 के। आप सिंपल सी बात है, अगर हम दोबारा इसको आप नहीं देखिए, खाली ई है तो ये 3-1 और 3-2, तो ये वाला तो एच प्लेन वाला ये वाला कंसेप्ट हो गया। और अगर हम इसकी बात करें तो हमारा 1-4 और 2-4, तो ये दोनों वहीं से ही निकल कर आए हैं। आप चाहे पीछे स्लाइड्स में देख लीजिएगा।
तो जिससे आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा और पीछे वाला भी रिवाइज हो जाएगा। अब आगे देखें, जो हमारा ये है, इन दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, इस पोर्ट से इस पोर्ट का कोई मतलब नहीं है, तो ये हमारे आइसोलेटेड पोर्ट कहलाए। तो 3 4 और 4 3 मेरे 0 हो गए। अब सिमेट्री प्रॉपर्टी के थ्रू 1 2 2 1 1 3 3 1 ये सारे के सारे अलग अलग हम सिमेट्रिक प्रॉपर्टी से निकाल सकते हैं, सिंपली हम इसको लिख सकते हैं। और लास्ट जो है वो मेरा S33 S44, अगर हमारे ये दोनों के दोनों जो साइड आर्म्स हैं ये परफेक्टली मैच है, जैसे कि हम पहले भी करते आए हैं, तो ये दोनों की वैल्यू भी 0 हो जाएगी। अगर ये सारी वैल्यूज को दोबारा अगर हम एस मैट्रिक्स में रखें तो कुछ इस तरीके का आएगा। ऊपर वाली तो हमने कॉमन ले ली, और उसकी क्या बोलते हैं हम, सिमेट्रिसिटी की वजह से S11 S12 इज इक्वल्स टू S12, तो ये 2 1 तो ये दोनों हो गए, ये वाले दोनों हो गए, ये वाले दोनों हो गए। तो ये इस तरीके से मैंने जो येलो किया है ये सिमेट्रिसिटी को बताता है। और ये दोनों जो 0 हो गए हैं, ये क्यों 0 हो गए? क्योंकि दोनों के दोनों हमारे कौन से हैं? प्लेन। ये हमारे आइसोलेटेड पोर्ट्स हैं दोनों, इस वजह से आइसोलेटेड नहीं, परफेक्टली मैच्ड है, सॉरी। तो ये हमारे इस वजह से आ गए हैं। सिंपली अगर हम केवल इसकी बात करते हैं, ये हमारा कहाँ से आया है? S13। तो उल्टा अगर चलते हैं, S13 जो था S31 क्या था हमारा? S31 ये था S32 क्या था हमारा? S23। तो हमने S23 को हमने यहाँ से क्या लिख दिया है? S13। तो इस तरीके से हम सारी वैल्यूज को पुट करके और सिमेट्रिसिटी देखें तो ये वाली वैल्यू इस वैल्यू के इक्वल आ जाएगी। ठीक, ऐसे ही ये वाली वैल्यू इस वैल्यू के इक्वल आ जाएगी। तो ये और ये दोनों हमारे 0 निकल कर आ जाएंगे। तो ये सारी वैल्यू आप इजिली याद भी रख सकते हैं। इस मैट्रिक्स को याद रखना बहुत ही आसान है। अगर अब आगे देखें, फिर से वैसे ही सॉल्व करते हैं इसको, जिसमें कॉन्जुगेट लेके मल्टीप्लाई करते हैं। तो यूनिटरी मैट्रिक्स प्रॉपर्टी अगर हम अप्लाई इसके अंदर करते हैं तो उसके हिसाब से हमारे कैलकुलेट करके ये वैल्यूज आ जाएंगे। नोट्स में आपको पूरा कैलकुलेशन के साथ लिखा हुआ है, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, आप प्रॉपर कैलकुलेशंस वहां से भी देख सकते हैं। तो S मेरी फाइनली ये वाली इक्वेशन बन जाएगी। बहुत ही आसान, याद रखना, ये 4 0 ये 4 0 और ये वाले 4 याद रख के बिल्कुल सेम उठाकर इनको हमने यहाँ रख दिया। तो अब सॉल्व करें फिर से वही B1 B2 B3 B4, फिर ये S मैट्रिक्स A1 A2 A3 A4। अब वही वाली वैसे ही अब हम केस करते हैं, मतलब मैंने कहा था अब इन्हीं सारी चीज़ों को हम प्रूव करते हैं दोबारा से। तो प्रूव अगर हम करते हैं कि A1 A2 A4 मतलब साइड आर्म्स, ये हमारे कोलिनियर आर्म्स, और A4 कौन सा है? A4 हमारा H आर्म जो है, वहां पर मैं पावर नहीं लगा रहा हूं, केवल E पे A3 पर मैं पावर लगाई है, मतलब A3 पर पावर लगाई है। तो यहाँ पर आउटपुट देख सकते हैं कि B1 B2 पे सेम पावर हमारी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी और B3 B4 मेरा कुछ भी नहीं निकलेगा, जो कि H आर्म की प्रॉपर्टी है, H प्लेन T की प्रॉपर्टी है। सिमिलरली बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर भी कुछ होगा जो E प्लेन T की प्रॉपर्टी है। अब केस 3 के अंदर हम जाते हैं और केस 4, ये दोनों आपको याद रखने पड़ेंगे क्योंकि ये तो हमारे सेम थे। यही दोनों चीज ऐसी हैं जो उसको मैजिक टी का नाम देती हैं और उसको सेवरल एप्लीकेशंस के लिए हमें उनको ध्यान रखना पड़ता है। जो भी आगे एप्लीकेशन आएंगी वो इन्हीं पर ही बेस्ड है और इसी की वजह से ही इसको मैजिक टी बोला जाता है और यूज करा जाता है वाइडली। तो हम देखें अगर कि A1 पे अगर मैं पावर लगाता हूँ, A2 A3 A4 पे कोई भी पावर नहीं लगाता हूँ, तो उस केस के अंदर मेरा B1 B2 0 आएगा, मतलब आउटपुट वैल्यू B1 B2 मेरी 0 और B3 B4 सेम वैल्यूज मेरी आ जाएंगी। और अगर ऐसा ही करें कि P1 लगाएं, अगर इसको ढंग से एनालाइज करें, जो मैंने नोट्स में भी लिखा है कि P1 पे जो पावर लगाई जाएगी तो P2 पे बिल्कुल भी नहीं आएगी और वाइस वर्सा ऐसा ही होगा। इसीलिए इसको हम मैजिक टी का नाम भी देते हैं। तो पोर्ट 1 और पोर्ट 2 आपस में क्या हो जाते हैं? आइसोलेटेड हो जाते हैं और उसकी वजह से हमारे E और H भी दोनों आइसोलेट हो जाते हैं। तो इस आइसोलेशन की वजह से इसको बहुत सारी मेजरमेंट टेक्निक के लिए यूज करा जाता है। जैसे कि आप यहाँ भी देख सकते हैं, मेजरमेंट ऑफ इम्पीडेंस भी, अननोन इम्पीडेंस की वैल्यू को हम मेजर कर सकते हैं किसी वेवगाइड की इस प्रॉपर्टी को यूज करके। और केस 4 के अंदर अगर आप देखें, A1 A2 मतलब कोलिनियर आर्म के अंदर कोई पावर हमने सेम लगा दी और A3 A4 में कोई भी पावर नहीं लगाई है, तो आउटपुट एट B1 B0 मतलब कोई रिफ्लेक्शन नहीं है, तो ऑब्वियसली 0 ही हो गया। B4 भी मेरा 0 हो गया। B4 मेरा कौन सा है? B4 H आर्म, वो भी मेरा 0 हो गया। बस हमारी B3 पे पावर आ गई है, जो कि इन दोनों का एडिशन होती है 2a/√2।
मतलब दोनों को सम करके पावर मुझे थर्ड पोर्ट पर मिल जाती है, ई आर्म पर मिल जाती है। अब इसकी एप्लीकेशन अगर हम पढ़ते हैं आगे तो इन्हीं दोनों प्रॉपर्टी पर ही बेस्ड है। अगर हम देखें मेजरमेंट ऑफ इम्पीडेंस, तो मैंने ये केवल लाइन से समझाया है कि यहाँ पर पूरा डायग्राम नहीं बनाया है, इस डायग्राम को केवल मैंने लाइन डायग्राम बना दिया है। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पोर्ट हो गए 1, 2, 3 एंड 4। तो यहाँ पर हमने यूज़ किया एक स्टैंडर्ड अननोन इम्पीडेंस जो हमें पता है, जिसको हम चेंज कर सकते हैं, और ये मेरी अननोन इम्पीडेंस जिसको हमें मेजर करना है कि वो कितनी उस वेवगाइड की इम्पीडेंस है। हमने इसका ρ1 को कोफिशिएंट माना, ρ2 इसका कोफिशिएंट हमने माना। यहाँ पर मेरा क्या है, नल डिटेक्टर एक हमने यहाँ सर्किट लगाया जो बताएगा कब यहाँ पर आउटपुट 0 हो गया, और माइक्रोवेव सोर्स मैंने यहाँ पर लगाई है। ओके, तो केस 1 अगर देखें तो सोर्स मेरी यहाँ है, तो थर्ड पोर्ट पर मतलब केस 1 अगर हम देखें थर्ड पोर्ट पर अगर वैल्यू लगाएं तो B1 B2 पे पावर मेरी सेम ट्रांसफर हो जाती है। तो A3/√2 इधर चली गई, A3/√2 इधर चली गई, तो केस 1 मेरा यूज हो गया। अब इसके बाद क्या है कि इस तरफ जब यूज हुआ तो ये दोबारा से इधर गया, और दोनों का कह सकते हैं कि कोई भी रिफ्लेक्शन, कोई भी पावर लॉस नहीं है, तो ये रिफ्लेक्ट होके हमारी वापसी आ गई है। बट ये हमारा रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई होके इस पर्टिकुलर वेवगाइड की वजह से, इस इम्पीडेंस की वजह से ρ1 इसके अंदर अप्लाई हो गया। ρ1 इसका रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट है और ρ2 इसका। ओके, तो यहाँ पर भी ρ1 A3/√2 में भी, ये आपको दिखाई नहीं दे रहा है, आप मेरे नोट्स में चेक कर सकते हैं, ये है A3/√2 इंटू ρ1, यहाँ पर भी A3/√2 इंटू ρ2। तो ये दोनों वैल्यूज एज इट इज यहाँ से रिफ्लेक्ट हुई और ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हुई, और ये दोनों जब हम किस पे पावर लगाएंगे, 1 पे और 2 पे। तो ये वाला कहाँ केस था हमारा, केस 3 पे। तो यहाँ पर अगर हम इसको देख केस 4 पे 1 पे और 2 पे इक्वल पावर अप्लाई हो रही है, तो हमारी कि B4 पे कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा। उस केस जब नहीं आएगा जब ये दोनों मेरे क्या होंगे, सेम होंगे। तो वो जब तक सेम, इस Z को हम चेंज करते रहेंगे। कब तक चेंज करते रहेंगे, जब तक ये नल डिटेक्टर मुझे आउटपुट नहीं दे दे कि हाँ जी ये दोनों वैल्यू सेम हो गई हैं। और इस तरीके से हम Z2 को पता लगा पाएंगे कि वो तभी 0 होगा जब Z1 Z2 हमारे बराबर हो जाएंगे। तो किसी अननोन इम्पीडेंस को मेजर करने के लिए हम इस मैजिक टी का इस्तेमाल भी करते हैं। और भी कुछ इसकी प्रॉपर्टी है, अगर आगे आप देखें तो मैजिक टी एज अ ड्यूप्लेक्सर। मैजिक टी ड्यूप्लेक्सर मतलब वो एक ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों की तरह भी काम करता है। वही उसकी सारी प्रॉपर्टीज है मैजिक टी वाली। जो थर्ड प्रॉपर्टी है उसी का यूज हुआ है कि Tx और Rx हमारे प्रॉपर आइसोलेटेड हैं, हम जानते हैं। तो केस 3 यहाँ पर लगाया, तो केस 3 और केस 2 अगर हम इन दोनों को मिलाकर यहाँ पर लगाए तो आप ये देख सकते हैं कि जिस टाइम पर हमारी पावर इनपुट, ये तो हमारा मैच लोड कर दिया, मतलब Tx और Rx हमारे आपस में बिल्कुल प्रॉपरली मैच्ड हो गए। मतलब यहाँ से मेरा कोई मतलब नहीं है, इसमें नल वाली बात यहाँ पर हम करते हैं। तो हम कंसिडर करते हैं अगर पावर पोर्ट 4 से आती है, पोर्ट 4 पे अगर वो आती है तो वो रिसीवर के पास सीधी चली जाएगी, और बाकी ट्रांसमीटर से इसका कोई भी मतलब नहीं है, इस तरफ ट्रेवल नहीं करेगी। अगर आप पीछे वाली इक्वेशन में देखेंगे तो ऐसा हो रहा होगा। और दूसरी चीज, अगर यहाँ से ट्रांसमीटर पावर अप्लाई करेगा तो उस टाइम पर ट्रांसमीटर से सीधी सेकंड जंक्शन, सेकंड पोर्ट से पावर जाएगी और एंटीना के थ्रू वो ट्रांसमिट हो जाएगी, और बाकी चीज़ों पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। ये भी वही इक्वेशन से आपको पता लग जाएगा, आप ढंग से उसको थोड़ा सा एनालिसिस करके देखें। ये थोड़ा सा मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। ओके, तो आगे देखें मैजिक टी एज अ मिक्सर। यहाँ भी बहुत छोटा सा है कि अगर हम, सिंपल सी बात है, लोकल ऑसिलेटर हमने यहाँ लिया है, यहाँ मैच कर दिया है, ये एक एंटीना है। तो यहाँ पर देखा कि अगर ये इनपुट लगाएंगे तो मैंने लिखा है कि हाफ पावर ऑफ एंटीना यहाँ से, हाफ पावर ऑफ ऑसिलेटर यहाँ से, ये दोनों की दोनों यहाँ मिक्स हो जाएंगी। आप अगर पीछे प्रॉपर्टीज में देखें कि 3 और 4 में अगर हम पावर लगाएं कंबाइंडली, मतलब केस नंबर 1 और केस नंबर 2 दोनों को ध्यान में रखें, तो यहाँ आपकी हाफ ऑफ पावर हमारी इस तरफ आ जाएगी क्योंकि इधर मैच लोड है। मगर डिफरेंस क्या रहेगा, क्योंकि एक तरफ क्या था कि उसमें 180 डिग्री का फेज शिफ्ट रहेगा हमेशा, फेज चेंज, इस वजह से Fin माइनस F0। तो ये इनपुट फ्रीक्वेंसी रेंज के अंदर हम यहाँ से फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं, दो फ्रीक्वेंसी को मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह से मैजिक टी हमारा मिक्सर की तरह भी यूज होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और इसको आप ध्यान रखिएगा, ये इसकी एप्लीकेशंस और इसके बाद मैजिक टी के बारे में हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हमारे इस लेक्चर का आखिरी टॉपिक होता हाइब्रिड रिंग। हाइब्रिड रिंग बिल्कुल वैसा ही जैसे आपके टीज हैं, बस ये सर्कुलर फॉर्म में होगा और इसके अंदर हमारा एक जंक्शन हमारा और बढ़ गया है। इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, मतलब 3 तो थे ही, अब इसके अंदर एक और जोड़ दिया गया है, चौथा पोर्ट। तो या तो वो सीरीज में होंगे या वो पैरेलल में होंगे, दोनों में से किसी भी कॉन्फ़िगरेशन में हम इसे ले सकते हैं, मतलब एच प्लेन वाला या फिर ई प्लेन वाला, दोनों ही किसी भी कॉन्फ़िगरेशन में आप इसको ले सकते हैं। इन सबके बीच में एक परफेक्ट आइसोलेशन होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल डिस्टेंस मेंटेन होना चाहिए, सो दैट कि स्टैंडिंग वेव्स ऐसा ना हो कि सब कुछ सारे आउटपुट को ही गड़बड़ कर दें, वो उसके अंदर सस्टेन करें और एक के अंदर इनपुट डालें तो दूसरे से आउटपुट मुझे प्रॉपरली मिल जाए। तो इसके लिए इसकी टोटल जो सरकमफ्रेंस रखी गई है वो 1.5 लैम्डा जी रखी गई है। लैम्डा जी इज द ग्रुप वेवलेंथ, जो हमने पहले वेवगाइड की रेक्टेंगुलर वेवगाइड में की निकाली थी। ठीक, और दूसरी चीज क्या, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है आप यहाँ देख सकते हैं, बहुत छोटा है, नोट्स में थोड़ा सा और क्लियर होगा। लैम्डा जी बाई 4, लैम्डा जी बाई 4, लैम्डा जी बाई 4। तो यहाँ से यहाँ तक अगर ले लें तो लैम्डा जी बाई 2 हो जाता है, यहाँ से यहाँ तक ले लें तो लैम्डा जी बाई 2 फिर से यहाँ पर हो जाता है, मतलब यहाँ से यहाँ तक आते 180 डिग्री और यहाँ से यहाँ तक आते हुए 180 डिग्री। तो ये बात का ध्यान रखिएगा, आगे देखते हैं। तो अगर हम ये जो लाइन लिखी है मैं उसे यहीं से ही बताता हूँ, ये 180 डिग्री वाली बात अगर याद है तो P1 पे अगर इनपुट पावर लगाएंगे तो सेकंड पे आ जाएगी कंबाइन होके, और 4 पे आ जाएगी, 3 पे नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया, फेज शिफ्ट हो गया, तो वो अपोज करेगा, तो मुझे 3 पर। सिमिलरली अगर मैं 3 पर अप्लाई करूंगा तो आपका 3 पे अप्लाई करूंगा तो 2 से, और 4 पे तो एक हमारा क्या हो जाएगा, 0। तो ये यहीं पर P3 मेरा अगर इनपुट है तो वो P2 P4 में डिवाइड हो जाएगा, P1 0 हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर अगर P1 पे अप्लाई करूंगा तो P2 P4 पे मिलेगी कंबाइन होके, मगर P3 मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा। इसकी एस मैट्रिक्स कुछ इस तरह से होती है। हम इन पूरी एनालिसिस नहीं कर रहे हैं, नहीं कभी पूछी गई है, अगर कर सकते हैं तो हम उसी तरीके से जो प्रोसीजर है हमारा उस तरीके से ही सारी वैल्यूज को निकालते हैं। बहुत सिमेट्रिक है, ये देखें, ये 0, यहाँ 0, यहाँ 0, यहाँ 0 और यहाँ 0, तो ये बहुत सिमेट्रिक है, बहुत अच्छे से याद ये हो जाएगी। तो बंद करते हैं, आज का लेक्चर काफ़ी बड़ा हो गया, 17-18 मिनट के आसपास हो गया है। आशा करता हूँ समझ में आया है, और अगर कुछ नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट करके बता दें। मेरे स्टूडेंट मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे आप गूगल क्लासरूम के थ्रू भी बता सकते हैं। बाकी कोई अननोन को नोट्स अगर चाहिए तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकता है। लास्ट में मैंने यहाँ अपनी मेल आईडी भी लिखी है, मुझे पर्सनल मेल भी कर सकता है। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे डायरेक्शनल कपलर के बारे में, लेक्चर 4 फॉर द डायरेक्शनल कपलर। सो हैव अ नाइस डे एंड स्टे सेफ एट योर होम। बाय बाय।